दोस्तों, मैंने सपना देखा है कि हम सब मिलकर एक बड़ा कॉमेडी शो करेंगे। भौं भौं, मैं तो होस्ट बनूंगा और ये कोई रिहर्सल है या पुलिस की सायरन? म्याऊ मैडम, नीचे आइए, शो शुरू होने वाला है। अरे, पहले ऊंट की एंट्री तो देखो। लगता है मेरी एंट्री बैठकर ही होगी। देवियों और सज्जनों और जो भी ऊंट की तरह बैठकर आए हैं, आपका स्वागत है। भाओ भाओ, मैं हूँ जंगल का सुपरस्टार। वाह, ये तो नया स्टंट था। अरे, कोई चालता पहाड़ आ रहा है। इतनी गर्मी में अगर ठंडी लस्सी मिल जाए ना, तो मजा आ जाए। क्यों ना हम रेगिस्तान में होटल खोलें? हाँ, नाम रखेंगे रेत महल होटल। मैं ऊपर से ऐड कर दूंगी कि सबसे ठंडा, सबसे मजेदार। बस उसी दिन से शुरू हुआ उनका कॉमेडी बिजनेस। होटल तैयार है और किचन भी साफ है। मार्केटिंग सेट है। अब तो बस कस्टमर का इंतजार है। वेलकम सर। एसी है? एसी नहीं, लेकिन नेचुरल ओन्ड कूलिंग सिस्टम है। ये लस्सी है या समुद्र पन? सर, ये स्पेशल डेजर्ट फ्लेवर है। अरे, ये तो हमारा कजिन निकला। भाई, बिजनेस में रिश्तेदारी नहीं देखते। सब मेरी रस्सी पकड़ो। था तू ननाथे। उसने अपनी लंबी गर्दन से तिरपाल पकड़ ली। शेरू ने खंभे पकड़े। मिन्नी ने बर्तन बचाए। देखती है। अब हमारे होटल में रोज लाइन लगती है। जरूर चखें रेगिस्तानी ठंडी खीर और ऊंट। मैं सिर्फ आइसक्रीम खाने आया हूँ। पहले पैसे ले लो। देखा, हम सब साथ हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। साथ हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। और अगर होटल बंद हुआ तो मैं खुद ही बोर्ड बन जाऊंगा। अरे, ये तो बड़ा सा लोहे का अंडा है। ये अंडा नहीं, रॉकेट है। लगता है ऊपर से गिरा है। हाँ, कल रात मैंने आसमान में कुछ टूटता देखा था। मतलब हम अंतरिक्ष जा सकते हैं। चलो चलो। नया त्योहार ये है। मैं इंजीनियर बनूंगा। मैं कप्तान। तो मैं फ्यूल टैंकर। नहीं, तुम बैलेंस मास्टर हो। 3, 2, 1, खड़ा। अरे, मेरे पैर कहाँ गए? ये तो मुफ्त का झूला है। मैं तो यहाँ भी स्लो मोशन में हूँ।